जब कभी सांप को चिड़िया के अंडे मिलते हैं तो वो बिना डकार लिए उन्हें निगल जाता है, लेकिन इस चिड़िया के अंडों को चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता, क्योंकि पेंडुलिन टेट नामक ये चिड़िया अपना घोंसला पेड़ की टहनी पर लटकाता हुआ बनाती है ताकि कोई शिकारी चाहकर भी वहां तक ना पहुंच पाए। लेकिन अगर फिर भी कोई सांप किसी तरह इसके घोंसले तक पहुंच जाता है तो भी उसे घोंसले में अंडे नहीं मिलते, क्योंकि घोंसला अंदर से खाली होता है, लेकिन सिर्फ सांप के लिए, क्योंकि अंडे घोंसले में ही होते हैं मगर सांप को नहीं दिखते। ऐसा इसलिए बिकॉज घोंसले में जाने के दो एंट्रेंस होते हैं, जिससे दो अलग अलग कमरों में जाया जा सके, जहाँ एक कमरा चिड़िया स्पेशली सांप को बेवकूफ बनाने के लिए बनाती है जो कि खाली होता है और इसका रास्ता हमेशा खुला रहता है। वहीं दूसरा कमरा जिसकी एंट्रेंस छिपी हुई होती है, उस कमरे में चिड़िया के बच्चे सुरक्षित रहते हैं, क्योंकि सांप को नहीं पता कि घोंसले में एक सीक्रेट कमरा बना हुआ है।